बेमौसम आए आंधी तूफान और बारिश ने ग्राम रामगढ़ में मचाया तांडव। प्रतापगढ़ जिले के असावता पंचायत के ग्राम रामगढ़ में अचानक आई आंधी तूफान ने भयंकर तबाही मचाई, जिससे बंशीलाल के मकान की पक्की दीवार गिरने से भैंस की मृत्यु हो गई। आपको बता दें कि वह लक्ष्मण सिंह जी के मकान की छपरे उड़ने से घर की गेहूं व राशन भी पानी से भीग गए। ऐसे कई लोगों को नुकसान हुआ। ग्रामवासियों ने जिला कलेक्टर से अपील की, सरकार से मुआवजे की मांग रखी। ग्राम पंचायत असावता में रामगढ़ लक्ष्मण सिंह जी का मकान जो पतरे छत पूरी उड़ गई और तहस नहस हो गया। घर में खाने के जो गेहूं वगैरह था सब गीले हो गए और कलेक्टर साहब से निवेदन है कि इनकी कोई सहायता करे।